960 नौकरियों पे बुलडोजर चला दिया योगी जी ने। पिछड़े और दलित समाज की 960 नौकरियों पे बुलडोजर चला दिया है। पशु चिकित्सा अधिकारी की 404 पोस्ट निकली हुई हैं। ओबीसी 0 है उसमें, ओबीसी को एक भी पोस्ट नहीं दी है। ओबीसी की सारी सीटों पे बुलडोजर चला दिया है। 90 सीटें बनती हैं ओबीसी की। योगी आदित्यनाथ ने 69,000 शिक्षक भर्ती हुई थी, सुप्रीम कोर्ट में मुकदमा चल रहा है। हाँ। उसमें 29,339 ओबीसी और एससी की नौकरियों पे योगी जी ने बुलडोजर चला दिया था।